मोहम्मद बाबा से बुलंद सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغرر الميامين لا سيما بقية الله في الأرضين وحجته على الخلائق أجمعين سيدنا ومولانا وصاحب نعمتنا وولي عصرنا مهدي هذه الأمة وطاووس أهل الجنة الحجة ابن الحسن العسكري فداه أرواح العالمين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائلا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها قليلا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وقرآنه المجيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنهم إلينا لا ترجعون صلواتنا أكثر اللهم صل على محمد وآل محمد وجل ابتدائي كلام اس ذات باری تعالی سے جو اعلیٰ کل شئین قدیر ہے جو ہماری شہرہ کے گردن سے زیادہ ہم سے قریب ہے جو کن کہتا ہے فیکون ہو جاتا ہے لیکن ہم اس ذات کی کیا حمد و ثنا کریں گے جس کے جس ذات کی حمد و ثنا خود یعصوب الدین امام المتقین امیر المؤمنین قائد الغر المحجلین غالب علی کل غالب اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد وجل جو نہج البلاغہ میں خطبے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ تمام حمد و ثنا تمام مدحہ اس ذات کو زیبا ہے قائلین یعنی بولنے والوں کی جس کی مدحہ تک رسائی نہیں ہے عقل اور فہم کی گہرائیاں جس کے حمد کی تہ تک پہنچ نہیں سکتی وہ ذات باری تعالی کہ جس نے اپنی نعمتوں کو اپنے تک پہنچنے کا وسیلہ قرار دیا جس نے اپنی حمد کو اپنی نعمتوں کا اجرت قرار دی جس نے اپنی بلاؤں سے حفاظت کے لیے ہمیں حمد کرنے کا حکم دیا اور جس نے حمد کو اپنی جنت تک پہنچنے کا وسیلہ بنا دیا جس کے لیے خود ختم مرتبہ رسالت مع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل کہ وہ خداوند عالم جس کا وجود تب بھی تھا جب عرش کا شامیانہ لگا نہیں تھا جب زمین کا فرش بچھا نہیں تھا جب سورج و چند میں طغیانی نہیں تھی جب ہواؤں میں روانی نہیں تھی جب یہ بہتا ہوا پانی نہیں تھا جب یہ جلتی ہوئی آگ نہیں تھی جب یہ اڑتے ہوئے پرندے نہیں تھے اور جب یہ سانس لیتی ہوئی روحیں نہیں تھی لیکن اس کا وجود تھا اور اس نے اس وقت ہم سب کو خلق فرما کر ہم پر ایک بہت بڑا احسان کیا تمام
हम्द सना उस जात के लिए उसकी तमाम नेमतों पर जिससे उसने हमें सरफराज फरमाया, लेकिन खुसूसन उस नेमत पर जिसे उसने नेमत उज़्मा करार दिया, जिसने उसे हमारे कुलूब में मवज्जत अहले बैत की तरह से रासख फरमा दिया। वो अहले बैत अतहार जिसका कलाम इलाही कसीदा पढ़ रहा है और कसीदा खानी करने वाला खुद ज़ात बारी तआला है, वो ज़बात मुक़द्दसा कि जब वो अमल करते हैं तो ये अमल करते जाते हैं और आयात मुबारक आसमानों से नाजिल होती चली जाती हैं। उस खुदावंद आलम का करोड़ों एहसान जिसने अपनी इस नेमत उज़्मा विलायत अली इब्ने अबी तालिब से हमें सरफराज फरमाया। कौन अली? वो अली जिसके लिए ख़त्मी मर्तबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमा रहे हैं ज़य्यनु मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्ने अबी तालिब, अपनी मजलिसों को जीनत दो अली इब्ने अबी तालिब के ज़िक्र से। वो अली कि जिसको हम सब मानते हैं, हम सब जिसके चाहने वाले हैं। कोई अली वाला होता है तो उसे दूसरे शख्स को देखकर उसे पहचानने के लिए किसी आइडेंटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती कि ये अली वाला है। वो उसे कोई अनजान होता है, उससे अनजान होता है, उसकी मारिफत नहीं होती, लेकिन उसे समझ आ जाता है कि ये अली वाला है। क्यों? इसलिए कि मासूम फरमाते हैं कि खुदावंद आलम ने हमारे चाहने वालों को हमारी शियों के चेहरों पर हमारी विलायत के ऐसे नूर को छलका दिया है जिससे जब वो एक दूसरे को देखते हैं तो वो पहचान जाते हैं। अपने पराए को पहचानने के लिए हाथ में अंगूठी का पहनना ज़रूरी नहीं है कि हम अंगूठी के पहने हुए देख लें कि हाँ इसने याकूत की अंगूठी पहनी हुई है, इसने अकीक की अंगूठी पहनी हुई है, लिहाजा ये अली वाला है। लेकिन एक दूसरे को पहचानने के लिए सिर्फ ये विलायत का नूर काफ़ी है कि जब कोई अली वाला सड़क पर भी होगा तो हम उसे उसकी तरफ खींचते चले जाएंगे, उसमें वो कशिश होगी कि हम उसकी तरफ खींचते चले जाएंगे, उसे पहचान लेंगे। लेकिन कोई अली का दुश्मन तिलावत कुरान भी करता होगा तब भी हम उसके चेहरे को देख कर पहचान जाएंगे। ये खुदावंद आलम ने हमें कई नेमतों से नवाजा और उसमें सबसे बड़ी नेमत जो खुदावंद आलम ने जिससे हमें सरफराज किया वो आमिना का लाल, अब्दुल्ला का चांद, वो ताजदार हरम, वो फ़ख्र अंबिया, वो इब्न सैयदुल बतहा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये खुदावंद आलम सूरह इब्राहिम में हमसे फरमाता है लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम व इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं इजाफा फरमा दूंगा, मैं तुम में इजाफा फरमा दूंगा। खुदावंद आलम ने ये नहीं बताया कि मैं किस चीज़ में इजाफा फरमाऊंगा, उसने कहा लाजीदन्नकुम, मैं तुम में बढ़ा दूंगा, मैं तुम में मज़ीद इजाफा करवा दूंगा। और लेकिन अगर तुम कुफरान नेमत करोगे, अगर तुम नाशुक्री करोगे तो फिर जान लो कि मेरा अजाब शदीद है। मैंने अभी आपके सामने अर्ज़ किया सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की रहमतुल लिल आलमीन, जिसने खुदावंद आलम की इस नेमत का शुक्र अदा किया, मोहम्मद के आने का शुक्र अदा किया कि खुदावंद आलम ने हमें ऐसी ज़ात से सरफराज किया, ऐसी ज़ात को हमारे दरमियान उतारा, तो खुदावंद आलम उसको बढ़ाता चला गया। और जिसने मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ात का कुफ्र किया, कुफरान नेमत किया, नाशुक्री की, खुदावंद आलम ने अपनी तमाम नेमतों को रोक दिया। बस उसने फरमाया कि जिसने मोहम्मद मुस्तफ़ा का शुक्र किया, तो फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने मोहम्मद का शुक्र किया तो हम उसको अली देंगे, जिसने अली का शुक्र किया तो हम उसको हसन देंगे, जिसने हसन का शुक्र किया तो हमने उसको हुसैन अता फरमाया, जिसने हुसैन का शुक्र किया उसे हमने सज्जाद अता फरमाया, जिसने सज्जाद का शुक्र अता किया उसे हमने बाकर दिया, जिसने बाकर का शुक्र किया हमने उसे सादिक दिया, जिसने सादिक का शुक्र अदा किया उसे हमने काज़िम दिया, जिसने काज़िम का शुक्र अदा किया हमने उसे रज़ा से नवाजा, जिसने रज़ा का शुक्र अदा किया
किया, हमने उसे जवाद से नवाजा जिसने जवाद का शुक्र अदा किया, हमने उसे हादी से नवाजा जिसने हादी का शुक्र किया, हमने उसे अस्करी से नवाजा, और जो अस्करी का शुक्र करेगा हम उसके लिए अपने नेमतों को कायम कर देंगे। सलावत भेजिए। एक कहकशां है मोहम्मदों की, एक सिरात मुस्तकीम की लड़ियां हैं अलियों की। शायर ने क्या खूब फरमाया, तू अपने एक जाम पे नाजा है साकिया, तू अपने एक जाम पे नाजा है साकिया, 14 पिलाने वाले हैं परवाह तेरी क्या। अली एक नहीं है, सबसे पहला अली खुद खुदा वंदे आलम, खुद खुदा की ज़ात अली है, और वो खुद फरमाता है वहुवल अलीयुल अज़ीम, और वही है वो जो सबसे बुजुर्ग बरतर है। उसने अपने लिए अली लफ्ज़ का इंतखाब फरमाया कि वो अली है, और मुल्ला ने दुश्मन अहले बैत में, दुश्मन अली में क़ुरान की इस आयत में तहरीफ कर गया। जब हमने क़ुरान को ख़त्म किया तो हमने कहा सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम, बेशक अल्लाह बुजुर्ग व बरतर ने सच फरमाया, और उसने अली की दुश्मनी में अली का लफ्ज़ हटा दिया और कहने लगा सदकल्लाहुल अज़ीम, उसने अल्लाह की ज़ात को अली होने से उसका इनकार कर दिया। खुदावंद आलम फरमाता है कि मैं अली हूँ, मैं बुजुर्गों बढ़ता हूँ, और जिसे मैं चाहता हूँ उसे मैं अली कर दिया करता हूँ। दोनों मज़हब के उलमा ने लिखा कि जन्नत में एक सोने की दीवार है और उसके ऊपर याकूत की एक कुंडी है, कि जब जब वो कुंडी उस दीवार से जा लगती है तो उसमें से एक आवाज़ आती है, और आवाज़ क्या आती है, या अली। दोनों उलमा, दोनों तरफ के उलमा ने लिखा कि या अली की आवाज़ आती है, लेकिन मुल्ला अली की दुश्मनी में इतना ज़्यादा हसद और कीना और नफ़रत में इतना ज़्यादा मुब्तला हो गया कि जब जन्नत में शायद उसको दाखिल भी अगर कर दे खुदावंद आलम अपनी रहमत के बिना पर, तो जब जब कुंडी से या अली की आवाज़ आएगी तो ये कहकर वहाँ से गुजर जाएगा कि जाने दो, ये तो शियों का मकान है, ये तो शियों की जगह है, ये शियों का मकान। दुनिया में दो लोग होते हैं, अगर आपस से जुदा हो जाते हैं तो कहते हैं कि मैं तुम्हें पहचानूंगा कैसे, मैं तुम्हें आवाज़ कैसे दूंगा। एक शख्स कहता है कि मैं तुम्हें इधर से पुकारूंगा, तुम मेरी आवाज़ सुनना तो उसका जवाब दे देना और मैं तुम्हारी आवाज़ सुन लूँगा। जन्नत में शियान अहले बैत इस तरह से अपने मकामात पर मौजूद होंगे, इस तरह से अपने घरों में होंगे, जब उनकी ख्वाहिश होगी कि हम किसी की ज़ियारत करें या हम किसी को पुकारें और उसके बारे में महसूस करें कि ये भी यहाँ मौजूद है, तो इमाम फरमाते हैं कि एक तरफ से हमारा शिया या अली कहकर पुकारेगा और उसकी आवाज़ दूसरे शिया के कानों में जाएगी और वो वहाँ से उसका या अली करके जवाब देगा, और इस तरह से ये मसरूर हो जाएंगे कि हमारा ठिकाना वही जन्नत था, वही जन्नत जहाँ पर विलायत अली इब्ने अबी तालिब का दामन थामने वालों को ये गारंटी दी गई थी, ये प्रॉमिस दी गई थी, ये वादा किया गया था कि यही तुम्हारा घर और आखिरी मंजिल होगी। अज़ादारा ने मोहतरम, जो चीज़ बालिग होने के बाद हम पर वाजिब होती है उसे शरीयत कहते हैं, लेकिन जो माँ की कोख से हम पर वाजिब हो जाती है उसे अलीयुन वलीयुल्लाह कहते हैं, तो विलायत अली होती है। किसी हाल में हमसे, हमें उससे बरी नहीं किया गया, शरीयत ने कई चीज़ों को हम पर से उठा लिया, ऐसे कुछ अय्याम मखसूस जो आते हैं महीने के अंदर जब औरतों पर से जो है नमाज़ें उठा ली जाती हैं, कहीं किसी के पास इस्तेदात ना हो तो उसके ऊपर हज वाजिब नहीं होता, लेकिन विलायत अली इब्ने अबी तालिब फ़क़त वो फरीज़ा है जो हर हाल में वाजिब है कि उसे अदा किया जाए। नारे हैदरी, आवाज़े बुलंद सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अजल। अज़ादारा ने मोहतरम, मौला की बात करना, उनके फ़ज़ाइल को सुनना यकीनन हमारे दिलों को मसरूर करता है, लेकिन सिर्फ
क्या मोहब्बत काफ़ी है, क्या सिर्फ़ उनके फ़ज़ाइल सुन लेना काफ़ी है, सिर्फ़ उनकी क़सीदा खानी कर लेना काफ़ी है। नहीं, उन्होंने ख़ुद फरमाया कि इसे अमली जामा पहना कर दिखाओ, से अमल मिलाओ। इसलिए कि क़ुरान करीम में ये चूँकि ईसाले सवाब की मजलिस है, खुदावंद आलम मरहुमा के दरजात में बुलंदी अता फ़रमाए और उन्हें अहले बैत का दस्तरखान नसीब फरमाए। ईसाले सवाब की मजलिस है, मौत का तज़किरा होना लाजमी हो है। खुदावंद आलम क़ुरान करीम में सूरह मुद्दसर में जहन्नमियों की सिफ़ात बयान करवा रहे हैं, जहन्नमियों के बारे में हमें आशना करा रहे हैं, उनकी मारिफत करा रहा है कि जब रोज़ क़यामत जन्नत और जहन्नम में लोगों को तकसीम कर दिया जाएगा, उस रोज़ जन्नती मुजरिमों के बारे में, जहन्नमियों के बारे में सवाल करेंगे, मा सलककुम फ़ी सक़र, कौन सी वो चीज़ थी जो तुम्हें सक़र में ले आई, यानी जहन्नम के एक तबके में ले आई। तो वो क्या जवाब देंगे? वो जवाब देंगे क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। चार उनकी सिफ़ात खुदावंद आलम ने बयान फरमाई, हमें चाहिए कि इनको अपने हाफिज़े में जो है इसे हिफ्स कर लें और इनको हमेशा याद रखें कि कौन वो सिफ़ात होती है जो जहन्नमियों की सिफ़ात होती है। ये जब इस दुनिया से रहलत फरमाए तो खुदावंद आलम हमारा शुमार जन्नतियों में करें। कालू नमनको मिनल मुसल्लीन, हम नमाजियों में से ना थे, हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे। ये जो पाँच फरीज़ा नमाजें हैं उनको बाकायदा पाबंदी से अदा किया जाए कि नमाज वो है कि अगर वो कबूल हो गई तो हर चीज़, हर नेक अमल कबूल हो जाएगा, लेकिन अगर वो रद्द कर दी गई तो फिर कोई अमल काबिल कबूल नहीं रह जाएगा। قالوا لم نكن من المصلين ولا نطعم المسكين, और हम मिसकीनों को खाना नहीं खिलाया करते थे, हम मुस्तहकीन को खिलाया नहीं करते थे, हम राह खुदा में खर्च नहीं किया करते थे, हमको गरीबों पर रहम नहीं आता था। फिर तीसरी सिफत बयान करेंगे वकुन्ना نخوض مع الخائضين, और लहव लहर की महफिलों में हम हमेशा नज़र आते थे, जहाँ पर वाहियात गुफ्तगू की जाती थी, जहाँ पर गइबतें की जाती थी, जहाँ पर लोगों पर बहतान लगाया जाता था, जहाँ पर झूठ बोला जाता था, जहाँ पर चुगलखोरियाँ की जाती थी, वहाँ पर हम ज़रूर नज़र आते थे। हम उनके साथ मिलकर हम भी वही बुराई में शामिल हुआ करते थे और लहव लहर की बातें और गुफ्तगू किया करते थे। तीसरी सिफत वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन वकुन्ना नुकद्दिबु बियौमिद्दीन, और फिर आखिरी सिफत बताए कि और हम रोज़े क़यामत का इनकार किया करते थे, हम रोज़े क़यामत को झुठलाया करते थे। अज़ादाराने मोहतरम, गौर तलब बात है कि रोज़े क़यामत को झुठलाने से मुराद क्या है? यानी यकीनन हम सब रोज़े क़यामत में ईमान रखते हैं, लेकिन जब हम कोई बुराई अंजाम देते हैं, जब हम कोई गुनाह अंजाम देते हैं, तो हम भूल जाते हैं कि खुदावंद आलम इसका मुतालबा हमसे करेगा, इसका मुहासिबा हमसे करेगा, और उस वक्त हम रोज़े क़यामत को झुठलाते हैं कि हमारा अकाउंट लेने वाला कौन है, हमारा हिसाब किताब लेने वाला कौन है। जब हम किसी का हक गस्ब करते हैं तो हम झुठला देते हैं रोज़े क़यामत को कि हम हक गस्ब कर लेंगे, हमें देखने वाला कौन है, इसका तो हमसे कोई हिसाब नहीं लिया जाएगा। ये खुदावंद आलम यहाँ पर इससे, इस आयत से मुराद ये है, ना कि उन लोगों के बारे में, ना कि कुफ्फार के बारे में कि जो कि वाज़ह तौर पर रोज़े क़यामत को झुठलाते हैं, जो वाज़ह तौर पर कहते हैं कि नहीं ये सिर्फ दुनिया है, हमारी इसके बाद कोई दुनिया नहीं। तो ये जहन्नमियों की सिफ़ात बताई गई, ये अली वालों की सिफ़ात होना चाहिए कि अली वालों में ये सिफ़ात ना पाई जाएँ, बल्कि वो हर वक्त का नमाजी हो, वो हर वक्त जो है ग़रीबों की फ़िक्र रहे, फ़कीरों की फ़िक्र रहे, मोहताजों की फ़िक्र रहे, और वो लहव लहब की महफिलों में ना नज़र आए, और वो किसी वक्त भी कोई लम्हा भी परवरदिगार की याद से गाफिल ना हो जाए। इसलिए कि जब एक शख्स इस दुनिया से इंतकाल करता है तो कब्र जो है वो पहले से जो है अपने मरने वाले का इंतज़ार कर रही होती है और पुकार पुकार कर आवाज़ें दे रही होती है। ख़ुद मौलाए कायनात ने अपने अस्हाब के दरमियान ये बयान फरमाया कि क्या तुम कब्र की आवाज़ों को नहीं सुनते हो, क्या तुम नहीं सुन रहे कि कब्र पुकार पुकार कर, चीख चीख कर क्या आवाज़ें दे रही है। सहाबियों ने अर्ज़ किया, मौला आप हमें बताएं कि ये कब्र क्या कह रही है, हमसे मुखातिब होकर हमें क्या बताना चाह रही है। तो मौला फरमाते हैं कि कब्र की पहली आवाज़ आती है, मैं अंधेरे का घर हूँ, जब आना तो रोशनी लेकर आना, मैं अंधेरे का घर हूँ, तुम आना तो रोशनी लेकर आना। फिर उसके बाद मौला फरमाते हैं कि कब्र पुकार कर कहती है कि मैं वहशत का घर हूँ, मैं तन्हाई का घर हूँ, अपने साथ कोई साथी लेकर आना, कोई साथ अपने लेकर आना।
फिर मौला फरमाते हैं कि कब्र पुकार कर कहती है, मैं बिच्छू और सांप का घर हूँ, बस तुम इससे अपने आप को बचाने वाले को अपने साथ में लेकर आना। फिर इमाम फरमाते हैं कि कब्र जो है चौथी मर्तबा पुकारती है और कहती है कि मैं गुरबत और फ़कीरी का घर हूँ, बस तुम अपने साथ कुछ मालो दौलत लेकर आना। और कहते हैं कि पांचवी आवाज़ कब्र की आती है और कब्र चीख चीख कर पुकार पुकार कर मरने वाले को कह रही होती है कि मैं सख्तियों का घर हूँ, तुम अपने साथ कोई आराम की चीज़ अपने आराम के मुहैया करने के लिए साथ लेकर आ। लोगों ने उस वक्त जो है मौला से सवाल किया कि मौला हम इन सब का एहतमाम कैसे करें, हम क्या करें, क्योंकि कब्र के अंदर तो हम कुछ नहीं लेकर जा सकते, लिहाजा हम किस चीज़ का एहतमाम करें, कैसे लवाजमात अपने साथ लेकर जाएं ताकि हमें ये सब कुछ वहाँ कब्र में जो है मिल जाए और वो सख्ती की जगह हमारे लिए आराम की जगह बन जाए। तो उस वक्त मासूम ने फरमाया कि अगर तुम अपने कब्र की तारीकी में रोशनी करना चाहते हो तो नमाज शब के पाबंद हो जाए, ये नमाज शब वो होगी तो तुम्हारे लिए नूर का इंतज़ाम कर देगी। अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान गुजर गया, हम सब ने ज़रूर बज़रूर कोशिश की होगी, चाहे 11 महीनों में नमाज शब ना पढ़ते हो लेकिन एक माह रमज़ान में, क्योंकि सहरी के लिए उठ रहे हैं, वो वक्त है जो बेहतरीन नमाज शब के अदा करने का वक्त हुआ करता है, तो अगर पूरे महीने नहीं कोशिश करें, आइंदा इंशाल्लाह खुदावंद आलम दोबारा से माह रमज़ान नसीब करें ताकि हम इन शब नमाज़ों के ज़रिए से अपना अहतमाम अपने नूर का अहतमाम खुद करके जाएँ, हम दूसरों के मोहताज ना रह जाएँ। आज कोई किसी का नहीं होता है, खुदावंद आलम का लाख एहसान है कि जिस मरहूमा ने जो औलाद छोड़ी वो उनकी नेकी के लिए, वो उनके सवाब जारिया के लिए इन मजलिसों का इनेगाद कर रही है, क़ुरान की तलावत कर रही है, दुआएं जो हैं उनके नाम ईसाल कर रही है, ये ऐसी लायक औलाद उन्होंने अपने पीछे छोड़ी। लेकिन आज दुनिया में हम देखते हैं कोई किसी का नहीं रह जाता, ना वालिदैन अपने औलाद के रह जाते हैं, ना औलाद अपने वालिदैन के रह जाते हैं, ना भाई बहन का रह जाता, ना बहन भाई की रह जाती है। इसलिए ख़ुद अपना एहतमाम करके जाएँ कि कब्र को जन्नत बना दें। फिर मासूम ने फरमाया कि तुम अगर उसकी वहशत से बचना चाहते हो, कोई साथी लेकर जाना चाहते हो, तो तिलावत क़ुरान पाबंदी से किया करो, कि पूरे दिन में अगर तुम्हारे पास वक्त नहीं है तुम 10 आयतें पढ़ लो। मासूम ने कहा कि 50 आयतें तो मोमिन को पढ़ना चाहिए, लेकिन अगर 50 आयतें पढ़ने का वक्त नहीं है, कम अज़ कम 10 आयतें देख कर क़ुरान करीम, वो सूरे अलग हैं जो हम जो है हमें हिफ्ज़ हैं और हम उसकी तिलावत फरमा देते हैं, हम उसकी फराज फरमा, लेकिन देख कर तिलावत करो, ये तुम्हारे लिए कब्र में तुम्हारी साथी बन जाएगी। फिर मासूम फरमाते हैं कि अगर तुम्हें बिच्छू और सांप से बचना है तो कसरत से इस्तग़फ़ार करो, और जब इस्तग़फ़ार करो तो वाकई दिल से खलूस के साथ इस्तग़फ़ार करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह कह देना अलग बात होती है, लेकिन अपने एक एक गुनाह को याद करके इस्तग़फ़ार करना उसका मकाम उसका दर्जा कोई और देता है, कसरत से इस्तग़फ़ार करो। फिर मासूम फरमाते हैं कि अगर तुम्हें उसकी ग़ुरबत से बचना है, वहाँ फ़कीरी से बचना है, तो फिर तुम कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह की तस्बीह पढ़ो। और इसीलिए हम देखते हैं कि जो आमाल एक मरने वाले के लिए किए जाते हैं तो उसमें ला इलाहा इल्लल्लाह की तस्बीह भी शामिल होती है, तो ला इलाहा इल्लल्लाह तहलील करो, खुदावंद आलम की वहदानियत का इकरार करो और इसे ईसाल कर दो, अपने मरहूमीन को भी ईसाल करो और ख़ुद अपने लिए भी इस तस्बीह की कसरत के साथ तिलावत फरमाओ। फिर फरमाते हैं कि अगर तुम्हें चाहिए कि वो सख्तियाँ जो कब्र की है वो आराम में तब्दील हो जाएं, तो फिर तुम नेकियों में इजाफ़ा कर दो, नेक आमाल अंजाम दो, इंशाल्लाह ये नेक आमाल तुम्हारे आराम का काम वहाँ पर करना शुरू कर देंगी, तुम्हारे लिए आराम के लवाजमात पैदा करना शुरू कर देंगी, तुम्हें उन कीड़ों मकोड़ों से बचा लेंगी जो कब्र के अंदर होते हैं, तुम्हें उन सांप बिच्छुओं से बचा लेंगी जिसके डसने से तुम्हें अजियत होती है, और ये तुम्हारे लिए आराम का सामान बन जाएंगी। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया गया कि या रसूल अल्लाह, अगर हम चाहें कि इस दुनिया से रुख्सत होने के बाद भी हमारा आमाल नामा बंद ना हो, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा रजिस्टर बंद हो जाता है, हम
आमाल करने की तौफीक हमें मौत के बाद हासिल नहीं है, लेकिन अगर हम फिर भी चाहते हैं कि मौत के बाद भी हमारा आमाल नामा बंद ना हो, तो या रसूल अल्लाह हम क्या करें, हम कौन सा ऐसा काम अंजाम दें जिसकी वजह से हमारे आमाल नामे बंद ना हो। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तुम पांच ऐसी चीज़ें करो जिसके वजह से तुम्हारा आमाल नामा बंद ना हो। जिसने दुनिया में मस्जिद में एक ईंट भी लगा दी, उसका आमाल नामा बंद नहीं होगा। जब तक वो मस्जिद कायम व दायम रहेगी, तब तक खुदावंद आलम उसका सवाब उसकी कब्र में उसे पहुँचाता रहेगा। दूसरी चीज़ जो रसूल खुदा ने बताई, कहा कि तुम एक दरख्त लगा दो, एक दरख्त लगाओ जब तक वो दरख्त साया देता रहेगा। अगर फलदार दरख्त होगा जब तक वो फल देता रहेगा, फलदार नहीं रहेगा वो साया देता रहेगा, जब तक उसका वो साया देता रहेगा तब तक तुम्हें उसका सवाब खुदावंद आलम पहुंचाता रहेगा। फिर फरमाया कि तीसरी चीज़ ये कि तुम जो है लोगों के लिए उनकी प्यास की सबील का इंतज़ाम करो, उनकी प्यास बुझाने के लिए सबील का इंतज़ाम करो। यानी रसूल अल्लाह ने तो ये फरमाया कि तुम एक कुएं का इंतज़ाम कर दो, लेकिन आज हर जगह हम कुआं नहीं लगा सकते हैं। कहीं पर आपने एक टैप लगा दिया जिसकी वजह से उसमें फ्री उनको जो है वो पानी वहाँ से ले सकते हैं, उन्हें मुहैया हो सकता है। तो किसी तरह से कहीं फॉसेट लगा दिया, कहीं टैप लगा दिया, या कुआं जहाँ पर ज़रूरत है कुएं की वहाँ पर कुआं खुदवा दिया और कुआं बनवा दिया। तो जब तक उसमें पानी रहेगा और लोग उससे सैराब होते रहेंगे, तब तक तुम्हारा आमाल नामा बंद नहीं किया जाएगा। फिर चौथी चीज़ जो रसूल खुदा ने फरमाई वो ये कि तुम अपने पीछे नेक औलाद को छोड़ कर जाओ, नेक औलाद को छोड़ कर जाओ। इसलिए कि जब भी नेक औलाद को तुम अपने पीछे छोड़ कर जाओगे और वो तुम्हारे लिए इस तरह के मजालिस का इनेकाद करेंगे, ईसाल सवाब की मजालिस इनेकाद करेंगे, तलावत क़ुरान करेंगे, तब वो कहेंगे भी नहीं कि ए परवरदिगार इसका सवाब हमने अपने वालिदैन को ईसाल फरमाया, इसका सवाब हमने अज़ीज़ व अक़रबा को ईसाल फरमाया। लेकिन खुदावंद आलम उसका सवाब वालिदैन तक पहुँचा देगा, उस शख्स को भी सवाब होगा और उसके वालिदैन को भी वो सवाब पहुँच जाएगा। और आखिरी चीज़ जो रसूल खुदा ने बयान फरमाई कि तुम मोहम्मद व आल मोहम्मद की कोई कही हुई बात या उनके शान में कोई कही हुई बात, उनकी हदीस कोई रिवायत जो है वो लिख दो, जब तक वो तहरीर बाकी रहेगी तब तक उसका सवाब जो है तुम्हें पहुंचता रहेगा। और ना सिर्फ उसका सवाब पहुंचता रहेगा, लेकिन जब रोज़े क़यामत होगी तो उस रोज़ खुदावंद आलम उस तहरीर को, जब उसके तमाम कोई नेकियां काम नहीं आ रही होंगी, अगर उसके गुनाह इतने ज़्यादा होंगे जिसकी वजह से खुदावंद आलम मलाइका को हुक्म देगा कि तुम इसे दोजख की जानिब ले जाओ, तब वो तहरीर उस दोजख की आग और उस मोमिन के दरमियान हायल हो जाएगी, वो सफ़ा हायल हो जाएगा और वो कहेगा कि इसे दोजख की आग छू नहीं सकती, इसलिए कि इसने अहले बैत की शान में ये तहरीर फरमाया था। सलावत भेजें मोहम्मद अज़ादारान मुहतरम। बस मैंने अपनी हदीस को अख्तिताम दिया। हम मौलाए कायनात के अहले बैत अलैहिस्सलाम के तज़किरे के ज़रिए से खुदावंद आलम की क़ुर्बत हासिल करने की कोशिश करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि खुदावंद आलम अपनी रहमत के तहत, इस ज़िक्र के तहत अपनी रहमत के दरवाज़ों को हम पर खोल देगा और हमें दोज़ख की आग से नजात दिला देगा। जब जब हम किसी मोमिन या मोमिना की मौत का तज़किरा करते हैं तो ज़रूर दिल में गम बैठ जाता है, ज़रूर जो है हमें तकलीफ़ होती है, हमें ईज़ा होती है। लेकिन क्या कहना उन अहले बैत अतहार का जिनके गमों को जब हम याद करते हैं तो हम अपने गमों को भूल जाते हैं। जब हम उस नौजवान अली अकबर को याद करते हैं जिसके सीने से मौला आखिर वक्त में टूटा हुआ पर्ची का फल निकाल रहे थे तो हम अपने जवानों के गम को भूल जाते हैं। जब हम मौला हुसैन को देखते हैं कि किस तरह से तीरों पर उनका जिस्म नाज़नी मुअल्लक था, उनकी गर्दन को काटा जा रहा था, तो हम अपने गमों को भूल जाते हैं। जब हम देखते हैं कि किस तरह से 6 माह वाले की गर्दन में, उस चश्माए की गर्दन में 3 बाल का तीर मारा गया, तो हम अपने बच्चों के गमों को भूल जाते हैं। जब हम देखते हैं कि वो 4 साल यतीमा किस तरह से कभी उसके रुखसार पर तमाचे मारे जाते थे,
سرکار کا، کیا عظیم مرتبہ اس خاندان رسول کا، جن کے غموں کو جب ہم یاد کرتے ہیں تو ہمارا ہر غم ان کے غم کے سامنے پھیکا پڑ جاتا ہے۔ آزادہ ران محترم، ایک مرتبہ یہ مرحومہ کی سال ثواب کی مجلس ہے، جب ہم کسی والدہ کے غم کو یاد کرتے ہیں، کسی والدہ کا انتقال ہوتا ہے تو ہم اس بیوی کا تذکرہ کرتے ہیں جس کے گھر پر لوگ آگ اور لکڑیاں لے کر جمع ہو گئے اور اس پر چلتا ہوا دروازہ گرایا۔ جزاکم اللہ خیر الجزا، خدا بندے عالم کو یہ غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ ایک مرتبہ ایک ذاکر مجلس پڑھ کر اپنے گھر تشریف لاتے ہیں، جب رات کو خواب گاہ میں جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ مولا حسن خود ان کے خواب میں آئے ہیں اور فرما رہے ہیں، اے ذاکر تو نے میرے سب سے سخت مصائب کا تذکرہ نہیں کیا۔ وہ کہتا ہے، مولا میں نے آپ کی تمام مصائب کا تذکرہ کیا، میں نے لوگوں کو بتایا کہ آپ کا جنازہ واحد جنازہ تھا جو دو مرتبہ اٹھایا گیا، آپ کا جنازہ واحد جنازہ تھا جس پر تیر مارے گئے۔ مولا فرما نہیں، میرے سب سے سخت مصائب نہیں ہے ذاکر۔ کہتا ہے، مولا میں لوگوں کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ جب آپ گھر کے اندر تشریف لاتے تھے تو زوجہ سے اذیت ملتی تھی، جب باہر جاتے تھے تو لوگوں کے طعنے سننے کو ملتے تھے۔ مولا فرماتے یہ بھی میرے سخت مصائب نہیں ہے۔ ذاکر کہتا ہے، مولا میں نے لوگوں کو یہ بھی بتایا کہ آپ کو ایسا زہر دگا دیا گیا جس کے وجہ سے آپ کے کلیجے کے ٹکڑے آپ کے دہنے مبارک سے تشت میں کٹ کٹ کر گر کر نکلتے تھے اور آپ کی ماں جائے دور سے منظر دیکھ رہی تھی۔ ماں فرماتے یہ بھی میرے سب سے سخت مصائب نہیں ہے ذاکر۔ وہ کہتا ہے، مولا پھر مجھے نہیں معلوم آپ کے سب سے سخت مصائب کیا ہے۔ امام فرماتے ہیں، اے ذاکر جب بھی میرے مصائب پڑھنا تو لوگوں کو بتانا کہ مدینہ کی ایک گلی تھی، اس گلی میں ایک گھر تھا، ارے جب میرے نانا اس دنیا سے رحلت کر گئے تو لوگ اس گھر پر آگ اور لکڑیاں لے کر جمع ہو گئے، جلتا ہوا دروازہ میری ماں نے گرایا، میں حسن مصطفیٰ اس حجرے میں موجود تھا، میرا بھائی حسین نے وہ منظر نہیں دیکھا لیکن میں اپنی آنکھوں سے دیکھتا رہا، لوگ جلتے ہوئے دروازے پر سے گزرتے گئے، میری ماں اپنی ٹوٹی ہوئی بستیوں کو لے کر چیختی رہی، اے مصطفیٰ میرے شکم میں میرا محسن شہید ہوا جاتا۔ جزاکم اللہ خیر الجزا، خدا بندے اعلیٰ آپ کو رونے والوں میں شمار کرے۔ ماں جب بیوی کا آخری وقت آیا، امام نے اپنے بچوں کو اپنے بھائی کے گھر بھیج دیا، لیکن وہ علی جو بڑا صابر امام تھا جب فاطمہ کو غسل دے رہا تھا، ایک مرتبہ مولا کی چیخ نکل گئی، سننے والوں نے سوال کیا، مولا آپ تو بڑے صابر امام تھے پھر ایسا کیا دیکھا؟ امام فرماتے ہیں، ساری عمر فاطمہ نے مجھ سے چھپایا، جب میں نے پہلو بدلا تو فاطمہ کا شکستہ پہلو نظر آیا، ایک مجلس میں ایک طبیب کا رونا نہ رکتا تھا، کسی نے جا کر سوال کیا آپ کیوں اتنا گریا کر رہے ہیں؟ کہتا ہے، میں طبیب ہوں، میں لوگوں کا ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں، ارے میں جانتا ہوں جب بھی کسی کے بدن کی کوئی ہڈی ٹوٹتی ہے تو واپس درست ہو جاتی ہے، لیکن جب بھی پسلیاں ٹوٹتی ہے تو ایک ایک سانس کے ساتھ تکلیف ہوتی ہے۔ ارے فاطمہ 95 دن زندہ رہی لیکن مجھے علی کو کبھی نہ بتایا۔
الذين ظلموا أيام خلمين قلمون إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تعجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وعوانه وأتباعه وشيعته ولا تجعلنا من عدائه برحمتك يا أرحم الراحمين. बारे लहा तुझे तेरे पाकर खुदूस नाम का वास्ता परवरदिगार तेरे इसमें आज़म का वास्ता तेरे ख़ास नाम अल्लाह का वास्ता परवरदिगार तुझे तेरे हबीब और उनके अहले बैत अतहार का खुसूसन फ़ातिमा ज़हरा उनके शिकस्ता पहलू का वास्ता परवरदिगार अपनी आखिरी हुज्जत के ज़ुहूर में ताजील फरमा और उनके ज़रिए से तमाम मज़लूमीन का खुसूसन उनके जद और जद्दाह के नाहक बहाए गए खून का इंतकाम लेना नसीब फरमा परवरदिगार इस तमाम मजलिस का और यहाँ पर जितने भी कुरान की तिलावत की गई है परवरदिगार इसका सवाब मरहुमा फरीदा को इज़हार फरमाया परवरदिगार उन्हें जन्नत में आला दर्जा अता फरमा उनके दर्जात में बुलंदी अता फरमा परवरदिगार उनके तमाम गुनाहान सगीर और कबीरा को माफ़ फरमा इस मजलिस के तुफैन में परवरदिगार हमारे गुनाहान सगीर और कबीरा को माफ़ फरमा परवरदिगार ये जो कोविड की वबा आई हुई है परवरदिगार ये रुकने का नाम नहीं ले रही है परवरदिगार ज़रूर बज़रूर इसमें तेरी हिकमत है तेरी मशीयत के तहत है परवरदिगार अगर तेरी मशीयत है कि इस वबा को बाकी रहना है तो हम तेरी मशीयत पर राज़ी हैं परवरदिगार लेकिन परवरदिगार मोमिनीन और मोमिनात की जाने मोमिनीन और मोमिनात के नफूस सालम नहीं है परवरदिगार हर घर से किसी न किसी के इंतकाल की इस कोविड की वबा की खबर आ रही है परवरदिगार तो तमाम मोमिनीन और मोमिनात के जान माल इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमा इस कोविड की वबा को दूर करके परवरदिगार इस कोविड की वबा के आने से हम उन मकामात मुकद्दसा से दूर हो गए हैं जहाँ पर हम ज़ियारत का शौक़ रखा करते थे हम जाकर हाज़िरी दिया करते थे जो हमारे गुनाहों की बख्शिश की वजह बना करता था परवरदिगार बस तो इस कोविड की वबा को दूर करके तमाम बंद रास्तों को हम पर खोल दे परवरदिगार जो भी बीमार और मरीज़ हैं सैयद साजिदीन का वास्ता उन्हें शिफाए कामिला आजिला इनायत फरमा परवरदिगार तुझे हसनैन और ज़ैनब उम्मे कुलसूम की यतीमी का वास्ता हम सब के वालिदैन के साए को हम पर सलामत रखना उनकी उम्र दराज फरमा उन्हें सेहत बख्शना और जिसके वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं परवरदिगार खुसूसन मरहुमा फरीदा मानों को परवरदिगार उनके ऊपर अपनी नज़र करम और रहमत बनाए रखना बारे इलाहा हम सब को वक्त के इमाम के ज़ुहूर का ज़माना देखना नसीब फरमा परवरदिगार हम सबको उनकी कनीज़ों में उनके चाहने वालों में हत्ता के उनके शियों में जगह आता फरमा बारे इलाहा जो भी रिस्क के लिए परेशान हैं उनके लिए तमाम रिस्क के बंद दरवाज़ों को खोल दे उनके रिस्क हलाल वसी और तैयब रिस्कों ने अता फरमा उनके रिस्क में बरकत अता फरमा और परवरदिगार जो बच्चे हैं इस वक्त पढ़ाई के सिलसिले में बहुत सारी परेशानियाँ हैं परवरदिगार लेकिन परवरदिगार तू सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखना और तेरी ही वो कुदरत है परवरदिगार तेरी ही वो ताकत है जो हमारे बच्चों को हमारे जवानों को राह रास्त पर रख सकती है परवरदिगार उन्हें दीनी और दुनियावी इल्म अता करके उन्हें इस दुनिया में और आखिरत में नुमाया कामयाबी और कामरानी अता फरमा और मरहुमा के दर्जात में बुलंदी अता फरमा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम सूरह फातिहा वज़ الحمد لله رب العالمين